हेलो बच्चों, आइए इस प्रश्न को देखते हैं। अभिकथन कोशिकाओं का मूल शीर्ष और प्ररोह शीर्ष पर निरंतर विभाजन वृद्धि की विभज्योतकी प्रावस्था को दर्शाता है। तर्क इस क्षेत्र की कोशिकाएं प्रोटोप्लाज्म से परिपूर्ण और केंद्रक रहित होती हैं। इस प्रश्न की जो मुख्य अवधारणा है वह है विभज्योतक कोशिकाएं। कोशिकाएं मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, विभज्योतक कोशिकाएं तथा स्थायी कोशिकाएं, और ये विभज्योतक एवं स्थायी ऊतक का निर्माण करती है। विभज्योतक ऊतक वह ऊतक होता है जिसमें लगातार विभाजन पाया जाता है और स्थायी ऊतक में विभाजन की दर नहीं पाई जाती है। अतः जो विभज्योतक कोशिकाएं होती हैं उनके बारे में हम यह जानते हैं कि यह लगातार विभाजित होने वाली कोशिकाएं होती हैं जो जड़ शीर्ष और प्ररोह शीर्ष होते हैं, तथा साथ ही कई अन्य क्षेत्र जड़ यानी मूल शीर्ष व प्ररोह शीर्ष ये ऐसे क्षेत्र होते हैं जहां पर विभज्योतक ऊतक पाए जाते हैं। तथा इन ऊतकों में जो कोशिकाएं होती हैं वे लगातार समसूत्री विभाजनों के द्वारा नई कोशिकाओं का निर्माण करती रहती हैं। समसूत्री विभाजन द्वारा नई कोशिकाओं का निर्माण इन क्षेत्रों में लगातार होता रहता है, और जो ये कोशिकाएं होती हैं इन कोशिकाओं की कुछ विशेषताएं होती हैं। जो विभज्योतक की कोशिकाएं होती हैं इनकी कोशिका भित्ति सेल्यूलोज से युक्त होती है, यानी इनमें सेल्यूलोजिक कोशिका भित्ति पाई जाती है। सेल्यूलोजिक कोशिका भित्ति यहाँ पर पाई जाती है। साथ ही साथ इस क्षेत्र की कोशिकाएं जो होती हैं वे प्रोटोप्लाज्म से भरपूर होती हैं और इनमें एक बड़ा केंद्रक होता है तथा ये प्रोटोप्लाज्म से भरपूर होती हैं। ये प्रोटोप्लाज्म से भरपूर कोशिकाएं होती हैं। यहाँ पर एक तो जो केंद्रक पाया जाता है वह बहुत बड़ा होता है, साथ ही साथ यहाँ पर प्रोटोप्लाज्म बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। अतः यदि प्रश्न को देखें तो अभिकथन में कहा गया है कोशिकाओं का मूल शीर्ष और प्ररोह शीर्ष पर निरंतर विभाजन वृद्धि की विभज्योतकी प्रावस्था को दर्शाता है। यह बिल्कुल सही है। तथा तर्क में कहा गया है इस क्षेत्र की कोशिकाएं प्रोटोप्लाज्म से परिपूर्ण होती हैं, सही है, और केंद्रक रहित होती है। यह आधा कथन गलत है। केंद्रक यहाँ पर उपस्थित होता है और बहुत बड़ा केंद्रक होता है, तो तर्क गलत है। अतः दिए गए प्रश्न में अभिकथन सही है एवं तर्क गलत है। आशा है आपको प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।